दोस्तों आज एक गेमिंग कम्युनिटी के अंदर एक बहुत ही बड़ा चैलेंज है कि एक बजट के अंदर कोई गेमिंग पीसी को बिल्ड करना, क्योंकि आपको आज बता के चले तो ना ही तो आज कोई एक रेट स्पेसिफाइड है किसी भी कंपोनेंट्स का, किसी भी एसेसरीज का। अगर आप अपने रिटेल शॉप पे जाएंगे तो आपको प्राइस बिल्कुल डिफरेंट मिलेगा, अगर आप अमेजोन पे परचेस करेंगे तो डिफरेंट मिलेगा, इवन आप किसी होलसेल मार्केट में जाएंगे तो भी आपको प्राइस डिफरेंट मिलेगा। तो बता के चले तो यानी कि आज गेमिंग कंपोनेंट्स को खरीदना आज एक इंडियन मार्केट के लिए बहुत ही बड़ा एक चैलेंज है। दोस्तों चलिए मैं उन्हीं मतलब कि बहुत सारे लोगों की क्वायरी आई थी हमारे लास्ट पीसी बिल्ड के वीडियो में कि आप एक बजट के अंदर बताओ, क्योंकि आपकी जो पीसी बिल्ड है वो काफी ज्यादा हायर चली गई है। तो दोस्तों ये 50,000 के अंदर की पीसी बिल्ड वीडियो है, और पीसी बिल्ड नहीं कह सकते हो, बेसिकली मैं आपको केवल ये बताने वाला हूं कि ये कंपोनेंट्स आप कौन कौन से लगा सकते हो और 50,000 के अंदर आप अपने लिए पीसी को बिल्ड कर सकते हो, क्योंकि इतना ज्यादा अभी बजट नहीं है कि हम रियल में पीसी बिल्ड हम कर सके। किसी भी दोस्तों गेमिंग पीसी को बिल्ड करने के लिए जो है सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज पहले उसकी है कैबिनेट और उसकी पीएसयू यूनिट, जो एक सबसे कम बजट के अंदर भी होना चाहिए, एक एलिगेंट लुक हो जो एक गेमिंग पीसी के लिए काफी एक बेहतरीन भी हो। दोस्तों यहां पर मैंने चूज किया है कोर्सर का स्पैक 05 जो मिलता है आपको कॉम्बो पैक के साथ में, यानी कि जो मिलता है आपको पीएसयू यूनिट के साथ में मिलकर चलता है, यानी कि अगर आप इन दोनों को साथ में खरीदते तो आपके काफी अच्छे खासे पैसे जो है वो बच जाते हैं। लेकिन अगर इन दोनों को जब आप अलग अलग खरीदेंगे तो आपकी दोनों की प्राइसिंग काफी ज्यादा हो जाएगी और लगभग आपकी 10 से 10,500 रुपए की जो प्राइसिंग है केवल आपकी इन दोनों को परचेस करने में ही केवल आपके खराब हो जाएंगी। तो यहां पर दोस्तों मुझे ऐसा बेस्ट लगता है कि यहां पर आप इस कॉम्बो पैक को ले, जहां पर आपको ये 3 कलर के अंदर ये अवेलेबल मिल जाता है। यहां पर आपको व्हाइट मिल जाता है, रेड एंड ब्लैक में भी अवेलेबल मिल जाता है, साथ साथ में आपको यहां पर सिंपल ब्लैक में भी यहां अवेलेबल है। और इवन दोस्तों अगर आपको ज्यादा, अगर आप ये चाहते हैं कि यहां पर आप ज्यादा महंगा परचेज ना करें, यानी कि आप 7,000-7,500 परचेज नहीं करना चाहते किसी भी कैबिनेट के पीछे, तो आप 1,500, 2,000 रुपए, 2,500 रुपए के अराउंड के अंदर में काफी अच्छे खासे सर्कल का, जैसे आप एलिगेटर है एक, आप उसको भी परचेज कर सकते हैं। इसका लिंक मैं सबका नीचे डाल दूंगा, तो वहां से करके आप इसे चाहें तो परचेज करना चाहें तो कर सकते हैं। दोस्तों ये भी काफी बेटर है। तो सारी चॉइस दोस्तों आपके पास है, लेकिन एक कॉम्बो के अंदर, एक ब्रांड के अंदर मैं देख कर चलूं तो सबसे बेस्ट मुझे ऐसा लगा कि कॉम्बो में सबसे बेस्ट यहां पर आपको ये लेना चाहिए। तो यहां पर हम मदरबोर्ड ले रहे हैं ASRock A350 Pro 4 ATX, जो आपको मिलता है 10,990 रुपए की प्राइस रेंज में। अगर मैं बात करूं आप ये सोचोगे कि आखिर मैं यही मदरबोर्ड क्यों ले रहा हूं, क्योंकि दोस्तों ये मदरबोर्ड जो है ये अपग्रेडेबल है और ये प्रो होने की वजह से इसके अंदर 2 ग्राफिक कार्ड के यहां पर आप स्लॉट लगा सकते हैं, जो आपकी गेमिंग एक्सपीरियंस को और भी ज्यादा जबरदस्त बना देता है। तो चलिए हम देखते हैं कि आखिर इसके अंदर आपको और क्या क्या चीजें मिलकर चलती हैं। तो वहीं पर बात करूं यहां पर, तो आपको इसके सबसे बड़ा ट्रिपल मॉनिटर सपोर्टेबल है। वहीं पर दूसरी चीज देख के चलूं तो यहां पर DDR4 रैम यानी कि 64 GB तक आप रैम जो है यहां पर एक्सपेंड कर सकते हैं। 6 SATA 3 जो यानी कि SATA 3 के 6 पोर्ट मिल जाते हैं, यानी कि आप यहां पर 6 हार्ड डिस्क जो है यहां पर आप लगा सकते हैं एक साथ। तो वहीं पर दोस्तों आपको इसके अंदर यहां पर जो है 4 USB का पोर्ट मिल जाता है, ऑडियो का पोर्ट मिल जाता है, 4 PCI स्लॉट्स मिल जाते हैं। और भी दोस्तों यहां पर बात करके चले ओवरऑल अगर मैं इस मदरबोर्ड की बात करूं तो ये केवल जो है दोस्तों ये Ryzen और AMD सपोर्टेबल मदरबोर्ड है। तो वहीं पे दोस्तों हमने इस पीसी बिल्ड के लिए हमने जो प्रोसेसर उठाया है वो उठाया है हमने Ryzen 5 1400, जो हम इस मदरबोर्ड के अंदर हम लगाने वाले हैं। तो वहीं पर हम यहां पर रैम उठा रहे हैं कोर्सर की 8 GB का रैम, जो होकर चलने वाला है 2400 मेगाहर्ट्ज की। तो बताए तो आपको ये फिलहाल ये इस मदरबोर्ड के हिसाब से हमने लिया है, और अगर आप एक गेमिंग पीसी बनाने का अगर आप सोच रहे हैं तो आपको मिनिमम 8 GB का रैम तो आपको लेना ही चाहिए, क्योंकि एक एक गेम आजकल, क्योंकि ऐसे ऐसे हाई ग्राफिक वाले गेम आ रहे हैं जो आपकी रैम के बहुत ही बड़े हिस्से को वो कवर कर देती है। 4 GB, 6 GB, कई कई ऐसे भी गेम है जो 8-8 GB तक जो है आपके रैम की जो स्टोरेज को है वो कंज्यूम कर जाती हैं वो। तो वहीं पे दोस्तों हमने हार्ड ड्राइव उठाया है यहाँ पर WD का ब्लू कलर में 1 टेराबाइट में, क्योंकि आपके पास एक स्टोरेज भी होना यहाँ पर बहुत ही ज्यादा जरूरी है। तो यहाँ पर दोस्तों हमने सारे ही कंपोनेंट बिल्कुल ले लिए हैं, और आखिरी का जो कंपोनेंट है बहुत ही ज्यादा दोस्तों स्पेशल है। अगर आप गेम खेलते हैं तो आपके लिए इतना इंपॉर्टेंट है कि इसके बगैर दोस्तों आप यहाँ पर गेम भी नहीं खेल सकते हैं। तो दोस्तों हमने यहाँ पर ग्राफिक कार्ड उठाया है यहाँ पर जोटेक का 1050 Ti 4 GB में, क्योंकि दोस्तों आपके पास अगर कोई गेम खेल रहे हैं, हाई एंड अगर आप कोई गेम खेलना चाहते हैं, जैसे PUBG हो गया, GTA 5 हो गया, इस तरह की कोई भी अगर आप और भी कोई अगर गेम खेलना चाहते हैं तो आपके कम से कम तो आपके पास 4 GB का रैम यानी 4 GB का ग्राफिक कार्ड जो है वो होना ही चाहिए।
इस ग्राफिक कार्ड से आपको जैसे GTA 5 और PUBG जैसे गेमों में आपको लगभग अप टू 60 फ्रेम पर सेकंड तक आपको यहां पर देखने को मिल जाता है। तो मेरे हिसाब से दोस्तों आप इसे जो है ये परचेस कर सकते हैं, जिसकी प्राइस लगभग 14,090 रुपए की आपको ऑलमोस्ट ये पड़ने वाला है। तो मैंने आपको दोस्तों जितने भी बताए हैं ये सारे के सारे 50,000 रुपीज के बजट के अंदर एक आपका कंप्लीट पीसी बिल्ड हो जाएगा। लेकिन दोस्तों अगर आप इसमें चाहते हैं कि कुछ चीजें और भी अपग्रेड करना, क्योंकि जैसे कि अगर आप यहाँ पर चाहें कि आप इसमें चाहते हैं कुछ चीजें और भी ज्यादा इसमें अच्छा हो जाए, थोड़ा हमारा जो कंप्यूटर है, हमारा पीसी है वो थोड़ा और फास्टर चले, तो यहाँ पर आप कॉस्ट कटिंग कर सकते हैं। वो कैसे मैं आपको बताता हूं। जैसे कि यहाँ पर आपने जहां पर हमने स्पैक 05 यहाँ पर हमने कोर्सर का कैबिनेट लिया था। अगर आपको लुकिंग से कोई मतलब नहीं है, आपको परफॉर्मेंस चाहिए यहाँ पर, तो यहाँ पर आप जो कैबिनेट है यहाँ पर कोई भी आप सस्ता सा ले सकते हैं। 1500-2000 रुपए तक का कोई कैबिनेट यहाँ पर चूज कर सकते हैं। उस केस में जो है आपके पास लगभग 2000 से 2200 रुपए की आपके पास जो पैसे हैं वो बचेंगे। और दूसरी कॉस्ट कटिंग हम यहाँ पर इसे कर सकते हैं कि मदरबोर्ड में, जहां पर हमने मदरबोर्ड 10,990 रुपए का लिया, हमने प्रो वर्जन लिया जिसके अंदर जो आपको 2 ग्राफिक कार्ड के स्लॉट मिल जाते हैं। तो आप उसकी जगह पर जो है यहाँ पर आप सिंगल चैनल वाला जो आपको ग्राफिक कार्ड आता है आप वो आप सिंगल चैनल वाला जो यहाँ पर आप ग्राफिक कार्ड का जो स्लॉट होता है आप यहाँ पर वो ले सकते हैं। लेकिन बस यहाँ पर एक चीज है आपकी, आप यहाँ पर ग्राफिक कार्ड जो है केवल आप यहाँ पर एक ही लगा पाएंगे बस। लेकिन इस केस में आपके जो पैसे हैं कितने बढ़ सकते हैं मैं आपको बता देता हूँ। आप यहाँ पर मदरबोर्ड के अंदर लगभग आप यहाँ पर कम से कम 3,000 रुपए तो आप लगभग यहाँ पर मदरबोर्ड में बचा लेंगे। तो ऑलमोस्ट अगर देखा जाए तो 3,500 से 4,000 रुपए आप यहाँ पर बचा लेते हैं, कॉस्ट कटिंग कर लेते हैं यहाँ पर मदरबोर्ड और यहाँ पर कैबिनेट में। और उस केस में यहाँ पर जो आप एक एक्स्ट्रा SD कार्ड जो यहाँ पर आप परचेज कर सकते हैं, या नहीं तो आप यहां पर 8 GB की जगह यहां पर आप 16 GB का यानी कि 8 GB यानी कि 8 GB के 2 रैम यहां पर आप ड्यूअल चैनल में यहां पर आप लगा करके अपने कंप्यूटर का जो परफॉर्मेंस है वो और भी ज्यादा बूस्ट कर सकते हैं आप। और अगर आप दिल्ली और जैसे मुंबई जैसे अगर IT शहरों में अगर आप रह रहे हैं तो वहां पर आप ज्यादा बेस्ट रहेगा कि आप इसे ऑनलाइन परचेज करने से पहले एक बार आप ऑफलाइन में जाकर के या आप किसी होलसेल मार्केट में जाकर के एक बार इसका पहले रेट कंफर्म कर ले और जब जाकर के दोस्तों आप इसे ऑनलाइन से परचेज करें। और अगर आपके पास अगर आपके आसपास कोई भी ऐसा कोई शॉप नहीं है तो दोस्तों आपके लिए Amazon सबसे बेस्ट है। यहां से अगर के आप यहां कोई भी प्रोडक्ट को परचेस कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों ध्यान रहे इन सभी प्रोडक्ट का जो लिंक है मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो जाने से पहले दोस्तों एक बार जरूर चेक कर लेना आपको जो भी प्रोडक्ट में से चाहिए हो तो। और इसके ऑल्टरनेटिव्स भी जो है इवन आपके जैसे मैंने आपको बताया था लास्ट में, तो आपको मदरबोर्ड की भी ऑल्टरनेटिव्स जो है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा और इवन आपको कैबिनेट्स के भी जो है ऑल्टरनेटिव यहाँ पर आपको इसके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो गाइस उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये वीडियो काफी अच्छी लगी होगी और आप लोगों के ही जो आपने हमें कमेंट किया था उसी के बेसिस पे हमने वीडियो बनाया है। दोस्तों लाइक जरूर करना, सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा। आज के लिए इतना ही। सी यू बाय एंड आई विल कैच यू इन नेक्स्ट वन।